अगर आपके मैरीगोल्ड यानी गेंदा का पौधा अच्छे से घना नहीं हो पाता है, तो इसके लिए सबसे आसान तरीका है कि जब गेंदा का पौधा लगभग 5 से 6 इंच का हो जाए, तब आपको सिंपली इसके ऊपर वाले हिस्से को इस तरह से काटकर अलग कर देना है। इसके बाद इसमें कोई सा भी ऑर्गेनिक खाद जैसे वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद मिट्टी में मिक्स करके गमले के चारों तरफ डाल देना है और फिर इसको अच्छे से पानी देकर धूप वाले जगह पर रख देना है। देखिए, कुछ दिनों बाद का अपडेट पौधा पहले से कितना ज्यादा घना हो चुका है और इसमें कलियां भी आना शुरू हो चुका है। अगर पौधे और भी ज्यादा घना बनाना चाहते हैं,